का इस बार जीवन में कभी थायराइड नहीं होगा। थायराइड के लिए धनिया का पानी लेना है और पतंजलि ने बहुत अच्छी दवाई बना दी है थायरोग्रेड। धनिया के पानी के साथ 2 गोली सुबह 2 शाम, ज़्यादा दिक्कत हो तो 2 गोली 3 बार ले लो। थायराइड यहाँ से ठीक, कपाल वहाँ की हो जाए करना। गले की मसाज, पूरा लाल निकल जाओ। अब जो है खुल के हंसना है। मानव को ये वरदान दिया और मानव भी तनाव में जी रहा, ऑफिस में तनाव, घर में तनाव, हंसने भूल गया। जो खुल के हंसेगा वो रोगों में नहीं फंसेगा। तो दोनों हाथ उठा के, इसमें कंजूसी किसी की नहीं चलेगी, इसमें जेबों में हाथ नहीं डालना, कितने वाला नहीं।